ये हमारे कोचिंग का एक बहुत ही होनहार स्टूडेंट जो कि आपको अभी दिखाएगा 2 मिनट के अंदर रूबी क्यूब को सेट करना, मतलब इसके सभी साइड को सेव कर देगा, वो भी 1 या 1.5 मिनट के अंदर। और इस होनहार स्टूडेंट का नाम है उज्जवल फ्रॉम हर्सोस। तो अभी ये अपना माइंड लगाते हुए देख सकते हैं कि ग्रीन वाला जो है मैक्सिमम बन चुका है एक साइड का। इतनी तेजी से बच्चे पता नहीं कहाँ से आ जाते हैं। तो 34 सेकेंड्स हो चुके हैं। प्लीज यूट्यूब के लिए वीडियो बनाया जा रहा है। पीछे टाइमर भी देख सकते हैं, यहाँ पे टाइम चल रहा है हमारा, कितना हो रहा है भाई 57 सेकेंड्स। ये आपका 1 मिनट कंप्लीट हुआ। जल्दी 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 1.5 मिनट के अंदर कंप्लीट करना है। वेट ये लगभग हमारा 1.5 मिनट बाकी है। लगभग होने वाला है। देख सकते हैं आप मैक्सिमम कलर सेम हो चुके हैं। 1 मिनट 40 सेकेंड्स। और ये फाइनली देखे आपने, इन्होंने कंप्लीट कर लिया। ये हमारे तो उज्जवल के लिए थोड़ा क्लैपिंग कीजिए आप लोग, देखिए कितने अच्छे तरीके से कंप्लीट किया। वेरी गुड।